झूठा, मक्कार, बेवफा, विश्वासघाती, लोग मुझे अक्सर इन्हीं नामों से बुलाते हैं और मैं उनसे सिर्फ इतना कहता हूँ, वफादार तो कुत्ते होते हैं, शेर नहीं, क्योंकि शेर तो अपने दम पे चलते हैं और कुत्ते तो किसी के दम पे पलते हैं। हम हैं रिंकू डीजे, टीकर माफी, अमेठी वाले। Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. DJ ABY. DJ ABY.